करें असगर ब्लॉग को। और देखिए मैं अपना चैनल का नाम मैं अपनी मेरी जान के माथे पे लिखवा के चलता हूँ। अचानक आ रहे थे तेरे गाड़ी का आवाज़ कर दिया, क्या हमारे यही प्रॉब्लम है। यार तू पागल है क्या, सही से लेके चलना। देखिए मेरा सोनू लड़का। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, आप सबका स्वागत है मेरे आज के नए ब्लॉग में। तो गाइस अभी हम लोग मौजूद हैं NS सल्तावन में। और देखिए ये दोनों आदमी कह रहे हैं कहाँ भागा तुम। अभी हम लोग मौजूद हैं NS सल्तावन में। और देखिए मेरा दोस्त है और इसका शर्ट का कलर और मेरा शर्ट कलर बिल्कुल सेम है ना, कोई डिफरेंट नहीं। तो गाइस एक्चुअल प्रॉब्लम ये था कि हम लोग कहीं जा रहे थे काम से कि अचानक मेरा गाड़ी का टायर आवाज़ कर गया, देख सकते हैं आप, दिख रहा है। अचानक मेरे गाड़ी का टायर आवाज़ कर गया। अब चलते हैं बाकी इसका देखते हैं क्या समस्या है, पंचर हुआ है कि नहीं, कि टायर ही बदलना पड़ेगा, आई डोंट नो। देखिए अभी हम लोग थोड़ा मतलब जा रहे थे, कहीं जा रहे थे बाजार काम से। दिमाग खराब कर दी ना ना, ऐसे नहीं चलो गाड़ी, माथा तो मेरा खराब हो गया यार। ये गाड़ी स्टार्ट मारा, एक तो वैसे सारा टायर खत्म है गाड़ी का, ऊपर से स्टार्ट मार रहा है यार। आज देखिए हम लोग कहीं जा रहे थे बाजार काम से, सुबह सुबह निकले तो मतलब सुबह का यात्रा ही खराब हो गया। सोच के निकले थे घर से कुछ और रास्ते में कुछ हो गया। और अभी चलते हैं दुकान पे, देखते हैं ये पंचर है कि मतलब टायर क्यों बाहर निकल गया इसका। लेकिन इसमें हवा कम था, इसमें हम थोड़ा ध्यान नहीं दिए, थोड़ा हवा कम था तो शायद यही प्रॉब्लम है। यार तू पागल है क्या, सही से लेके चलना। देखिए मेरा सोनू लड़का धक्का मारते हुए जा रहा। तो गाइस अगर आप लोग मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, प्लीज़ आगे बढ़ाएं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो करें असगर ब्लॉग को। और देखिए मैं अपना चैनल का नाम मैं अपनी मेरी जान के माथे पे लिखवा के चलता हूँ, है ना। कोई भी देखता है तो कोई भी पूछता है ये क्या लिखा है, कोई भी पूछता है क्या लिखा है, भाई मेरा चैनल का नाम है क्या है। 5 minutes later. ओ भाई साहब क्या सीन हो गया, तो दुकान ही बंद है। चलते हैं दूसरा दुकान, दुकान तो बंद है अभी। चल भाई उस पर चलिए, दुकान तो बंद है। तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं दुकान पे यार, बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा। अब मामू मेरा गाड़ी भी देखिए क्या हो गया, टायर अचानक आ रहे थे टायर गाड़ी का आवाज़ कर गया, देखिए क्या हवा एकदम से निकल गया। टायर ट्यूबलेस टायर पीछे बोला। फाइनली भाई मेरा मामा है मिस्त्री है, इसका दुकान फाइनली खुला हुआ था भाई, जान बच गया। यहाँ तक आते थे मेरा दम फूलने लगा। देखिए मामा क्या प्रॉब्लम है इसमें। हाँ मामा हवा था एकदम, हवा थोड़ा कम रहे, हवा कम रहे, बाकी तो पूरा घर छोड़ दिल गई चलेगा नहीं पूरा एकदम। बताइए ना कैसे हो गया ये, एक बार देखिए हवा डाल के होता है, कहीं फिर वापस से घर पकड़ ले। कितना खर्चा आएगा इसमें? क्या मामा 20 रुपये 50 रुपये का, हम 200 रुपये बोल रहे हैं। हम लोग लोकल बंदे हो गए, अभी हमको भी लुटिएगा ना भाई। फाइनली मिस्त्री बोल रहा है 200 रुपये देंगे, क्या कि 50 रुपये देंगे इसको। मामा एक बार उसमें हवा डाल के चेक करते ना भाई। मिस्त्री बोल रहा है कि इसका टायर खोल के इसका कोर बैठाना होगा, क्योंकि भाई साहब बोल रहे हैं कि पंचर में गाड़ी तुमने यूज़ किया है तो उसके वजह से टायर का गार्ड छोड़ दिया। देखते हैं आगे क्या सीन होता है। थैंक गॉड हम लोग बच गए यार, मतलब 20-30 रुपये में काम निकल गया, क्योंकि मतलब कुछ हुआ नहीं, बस थोड़ा सा टायर का जो होता है ना रिम उससे थोड़ा बाहर निकल गया था, तो उसको एडजस्ट करके फाइनली हवा डाल दिया, अब काम चल जाएगा। वैसे भी मेरा गाड़ी का 3 साल हो चुका है, अब इसका टायर बदलना होगा। तो अभी इसी टायर में हम किसी दिन किसी तरह से 3-4 महीना एडजस्ट करते हैं, उसके बाद हम नया टायर ही बदल देंगे। बाकी पूछते हैं मिस्त्री सर कितना लगा। हाँ मिस्त्री सर कितना आपका? 200 रुपया। क्या अभी ना 200 रुपये क्या काम किए, हम 200 रुपये देंगे। देख रहे हैं हमको बोल रहे 200 रुपये कहाँ से ला के देंगे 200 रुपये। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दे, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।